नमस्कार दोस्तों। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडक्शन कुकर के बारे में, यानी कि बिजली वाला चूल्हा। आपने अलग अलग कंपनियों के अलग अलग डिज़ाइन में अलग अलग प्रकार के देखे होंगे, परंतु जो हम आपको दिखाने वाले हैं वो है हमारे पास लेजर कंपनी का इंडक्शन कुकर। मॉडल का नाम है LICB60। देख रहे हैं आप, ये बॉक्स के अंदर है। अब मैं आपको इसको बॉक्स से बाहर निकाल कर भी दिखाऊंगा कि किस तरह का है, लुक वाइज कैसा है। एक इसकी खास बात यह है कि यह टच डिस्प्ले में है, मतलब कि इसको स्विच वगैरह होते इसको दबाने नहीं पड़ते। जो हम टच करेंगे ना जिस भी ऑप्शन के ऊपर, तो वो काम करने लग जाता है। तो दोस्तों, सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर दें, ताकि हमारी नई जो वीडियो है वो आपके नोटिफिकेशन में पहुंच जाए। तो दोस्तों, अब हम स्टार्ट करते हैं इसको डिटेल से, किस तरह का है, कैसा है। ये हमारे पास है लेजर कंपनी का, देख रहे हैं लेजर कंपनी का नाम है बॉक्स पे। 1 साल इसकी वारंटी रहती है, कोई इसकी टोल फ्री सर्विस रहती है। कोई दिक्कत हो तो घर पे आके कस्टमर केयर का बंदा ठीक करता है। मॉडल का नाम है LICB60 इंडक्शन कुकर। बिजली खपत की बात करते हैं तो 2000 वाट, मतलब कि 2 किलोवाट बिजली लेता है ये। इसके बॉक्स के ऊपर कुछ एक पॉइंट और लिखे होते हैं, जैसे कि आइटम का नेम तो होगा इंडक्शन कुकर, यानी कि बिजली वाला चूल्हा। मॉडल का नाम है LICB60। वोल्टेज की बात करते हैं तो 230 वोल्ट्स, AC 50 HZ। क्वांटिटी 1 पीस है इसके अंदर। इसके साथ में आता है इसका बेसिक यूनिट विद यूजर मैनुअल और वारंटी कार्ड आता है। और MRP की बात करते हैं तो इसकी 3195 इसकी MRP भी है। अब हम बात करते हैं इसके कुछ एक फीचर के बारे में। आप देख रहे हैं सामने लिखा हुआ आगे हाई टेम्परेचर रिस्टेंट ब्लैक क्रिस्टल पैनल। इसके ऊपर जो है वो ब्लैक क्रिस्टल पैनल लगा हुआ है हाई टेम्परेचर कंट्रोल के लिए। इससे अगला पॉइंट इसका डिजिटल डिस्प्ले विद टच पैनल कंट्रोल सिस्टम। सब कुछ हम जो कंट्रोल करेंगे वो सारा टच से करेंगे। इसका 3 आवर्स टाइमर एंड 24 आवर प्रीसेट, ऐसा कुछ एक पॉइंट और दिया। 3 घंटे इसका टाइम हम सेट कर सकते हैं आराम से। 7% कुकिंग मेन्यू वो भी लिखा हुआ कि 7 ही प्रकार से हम कोई भी खाना वो बना सकते हैं, अलग अलग वो है। और एलिमेंट डिजाइनिंग है ये। तो ये दोस्तों, अब हम इसको बॉक्स से बाहर निकाल कर आपको दिखाते हैं कि ये किस तरह का है, कैसा है। तो अभी मैं इसको बॉक्स से बाहर कर निकालता हूँ। ये मैंने बॉक्स से इसको बाहर निकाल दिया। देख रहे हैं आप, ये इसके साथ में इसका वारंटी कार्ड जो हम बात कर रहे थे कि इसके साथ में आता है, ये वाला होता है। और ये इसका मैनुअल जो इसके अंदर किस तरह से इसको यूज़ करना है, वो सब कुछ इसके अंदर लिखा मिलेगा आपको। इसके ऊपर मॉडल का नाम होगा और सब कुछ जो भी डिटेल होती है कि तार होता है वो कितने एम्पेयर वाले प्लग में लगेगा और किस तरह से इसको यूज़ करना, कौन कौन से बर्तन यूज होंगे किस तरह, तो सब डिटेल आप इसमें भी देख सकते हैं। उसके हिसाब से आप यूज कर सकते हैं। और इससे हिसाब से यूज़ नहीं करेंगे तो मैं कुछ एक पॉइंट है वो आपको बता भी दूंगा कि किस हिसाब से इसको यूज करना है। अब देख रहे हैं दोस्तों, ये लुक वाइज कितना अच्छा है। सामने जो आपको दिखाई दे रहा है एकदम अच्छा है। देख रहे हैं आप, ये एकदम ऊपर की जो सीट है वो ब्लैक कलर की जो क्रिस्टल जो बोलते थे, एकदम अच्छी है। पीछे से इसकी बात करते हैं तो किस तरह का लुक वो भी आप देख सकते हैं। देख रहे हैं इसके अंदर एक फ़ैन लगा हुआ है, ये जो कि इस अंदर की गर्मी होती है उसको बाहर निकालता है। नीचे इसका एक फ़ैन होगा और इस तरह से एक नीचे स्टिकर भी लगा होता है कि इसका मॉडल नेम वगैरह सब कुछ लिखा होता है। और सीरियल नंबर कब बना हुआ है वो भी आप इसके ऊपर देख सकते। कई बार दुकानदार बॉक्स चेंज कर देता है, वो भी आप इसके हिसाब से इसको देख सकते। इसके साथ में 2 गज की तार भी आती है साथ में। इस तरह से इसके नीचे का ये बेस रहता है, आप देख सकते हैं। ये आसानी से इसको आप रख सकते हैं। इसके लिए इसके 4 पॉइंट भी दिए गए नीचे जो इसको रखने के लिए होते हैं। अब हम बात करते हैं कि इसके स्विच वगैरह किस तरह के, ऊपर से किस तरह का। अब मैं आपको डिटेल से इसको दिखाता हूँ। देख रहे हैं आपको इसके ऊपर हॉट पॉट, फ्राई, स्टीप फ्राई, इस तरह से टाइमर भी सेट करने का पॉइंट दिया गया है। डाउन और अप जो इसका टेम्परेचर है, जैसे 120 से लेकर 300, 600, 900, 1300, 2000 वाट तक आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। फंक्शन के लिए ऑप्शन दिया गया है, ऑन ऑफ का इसके ऊपर फंक्शन दिया गया है। देख रहे हैं आप, ये वाटर गर्म करना तो उसके लिए, दूध गर्म करना तो इसके लिए, सब कुछ अलग अलग पॉइंट दिए गए। अपने हिसाब से आप इसको सेट कर सकते हैं। या इसके बीच में इसकी डिस्प्ले रहती है जो कि सारा कुछ इसके ऊपर दिखा देता है कि कितने वाट ये बिजली ले रहा है, किस हिसाब से। लेजर कंपनी का इसके ऊपर नाम मिलेगा। और इंडक्शन कुकर एकदम फिनिशिंग है। इसकी जो ब्लैक वाली ऊपर जो सीट है एकदम फिनिशिंग वाली है। इसके अंदर जो मैग्नेट द्वारा ये गर्म होता है, जो अंदर जो गर्मी होती है उसके अंदर कॉइल लगी हुई है। कॉइल के द्वारा वो हीट पैदा होती है। जो इसके ऊपर जो प्लेन बर्तन होता है उसके ऊपर वो हीट लगती है सीधी और वो गर्म हो जाता है।
तो दोस्तों इसके ऊपर जो बर्तन यूज़ करना है वो आपको ध्यान रखना है, एकदम प्लेन होना चाहिए। आप किसी तरह का बर्तन यूज़ कर सकते हैं, प्लास्टिक वाला, इस तरह का बर्तन, स्टील का बर्तन हो, सिल्वर का बर्तन हो, पीतल का बर्तन हो, इस तरह के सारे बर्तन आप यूज़ कर सकते हैं। परंतु ऐसी कोई भी चीज़ इसके ऊपर नहीं रखनी जो कि इसमें पिघल जाए, जैसे कि प्लास्टिक होता है, इस तरह का कोई भी बर्तन हो आपको यूज़ नहीं करना है इसके ऊपर। ये भी तो दोस्तों आपने देखे ये कितना अच्छी क्वालिटी का इंडक्शन कुकर दिया, कभी भी आपको खरीदना तो आप खरीद सकते हैं। क्वालिटी इतनी अच्छी है इसकी, लुक वाइज भी एकदम अच्छा है। ये फंक्शन की बात करते हैं तो फंक्शन भी एकदम ज़्यादा अच्छे हैं इसके, सब कुछ टच स्क्रीन में है, आराम से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। बिजली खपत की बात करते हैं तो बिजली खपत भी इसकी नॉर्मली ही है 2000 वाट। कई बार आप देखते हैं कि आपको 1000 वाट में इंडक्शन कुकर मिल जाता है लोकल कंपनी का, परंतु एक बात आपको बता देता हूँ, वो 1000 वाट का नहीं, कम से कम वो 3000 वाट बिजली लेता है, क्योंकि इसके ऊपर लिखने से कुछ नहीं होता, क्योंकि रियल में उसकी चेकिंग नहीं होती, क्योंकि वो लोकल कंपनी का होता है। तो जो अच्छी कंपनी का होता है वह ही खरीदना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर जो बिजली खपत होती है वो जितनी लिखी उतनी ही होती है। एक भी ये भी आपको बात ध्यान रखनी है। तो दोस्तों ये हमने दिखा दिया आपको इंडक्शन कुकर। आपको इंडक्शन कुकर अच्छा लगा तो आप लेजर कंपनी का खरीद भी सकते हैं, और जो MRP की बात करते हैं तो उससे कम रेट पे आपको मार्केट में मिल जाएगा, डिस्काउंट पे। तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर ऑन कर दें, ताकि हमारी नई जो भी वीडियो आई हुई आपके नोटिफिकेशन में पहुंच जाए और आप उस वीडियो को देख सकें। ओके, थैंक्स दोस्तों।